हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ आवा किचन से। आज लिट्टी चोखा बनाएंगे। लिट्टी की तैयारी करते हैं। आटे को मैंने 2 कटोरी आटा लिया है, नमक डाला है, अजवाइन डाली है, ऑयल डाला है और इसको मिक्स कर लिया। मुट्ठी वाला बन गया और इसको सॉफ्ट डो तैयार करेंगे और इसको रेस्ट करने के लिए तैयार कर देंगे। और मैंने सत्तू लिया है, इसमें बारीक कट करके प्याज डाला है, लहसुन डाला है, हरी मिर्च डाली है कट करके, अदरक डाला है और काला नमक, आमचूर डाल रही हूँ। और इसमें लाल मिर्च डालूँगी, धनिया पाउडर डालूँगी और सफ़ेद नमक डालूँगी और ऑयल डालूँगी और अचार का मसाला डालूँगी, धनिया डालूँगी। और ये 2 चम्मच मैंने पानी डाला है थोड़ा सॉफ्ट करने के लिए, और गरम मसाला डालूँगी। हमारी फिलिंग रेडी है। और चोखा बनाऊँगी। बॉईल करके हमने आलू रखा हुआ है और इसको इसमें कट करके मैंने प्याज डाला है, लहसुन डाला है, अदरक डाला है, हरा धनिया डाला है, आमचूर डाला है, काला नमक डाला है, सफ़ेद नमक डाला है, धनिया पाउडर डाला है और लाल मिर्च डाला है, मस्टर्ड ऑयल डाला है और अचार का मसाला डाला। ये सब सारे सामान कच्चे हैं और इसी को मिक्स करके हमारा चोखा रेडी है। और अब हम फिल करेंगे लिट्टी को। ये हमारी डो तैयार है। अब इसकी बॉल बना के हम इसमें फिल करेंगे लिट्टी का मसाला, और लिट्टी हमारी फिलिंग भरेंगे इसके अंदर। और हमारी फिलिंग भर के हम सारी लिट्टियाँ तैयार कर लें। एक गैस पे हम कुकर में बना रहे हैं, थोड़ा घी डाल देंगे और गैस को स्लो गैस पर रखेंगे और इसमें 20 से 25 मिनट लगेंगे। थोड़ा थोड़ा घी लगा देंगे और गैस की लिड निकाल देंगे और पलटते पलटते हुए, और 20 से 25 मिनट में हमारी लिट्टी सिक के तैयार हो जाती हैं, क्रैक पड़ने लगती हैं, और घी में डुबो के और लिट्टी चोखा सर्व करें और खाएं। गर्मियों में ये बना के खाएं, बहुत टेस्टी लगता है। और हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए कैसे